तो चलो आज देखते हैं क्या ये चाबी वाला हेलीकॉप्टर मेरे इस आईफोन को हवा में उड़ा पाएगा, क्योंकि इस हेलीकॉप्टर को मैंने कुंभ के मेले से मात्र 60 रुपए में खरीदा है। और इस 60 रुपए वाले हेलीकॉप्टर की खासियत ये है कि ये किसी बैटरी या चार्जिंग से नहीं बल्कि इस चाबी से उड़ता है। और इसको हवा में उड़ाने से पहले इसके सारे पार्ट को कुछ इस टाइप से जोड़ना पड़ता है और इसके बाद ये उड़ने के लिए तैयार हो जाता है। तो चलो पहले ट्राई करते हैं इस 10 रुपए वाले बैलून को। लेकिन फिर तभी जैसे मैं इस बैलून को फुलाने के बाद हेलीकॉप्टर से लटका कर उड़ाता हूँ तभी कुछ ये हो जाता है। तो चलो अब ट्राई करते हैं इस मिनी नोट के बंडल को, जो कि बैलून के मुकाबले काफी हल्का है। और अब इन पैसों की गड्डी को सेट करने के बाद चलो अब चाबी घुमाते हैं और हेलीकॉप्टर को भेजते हैं हवा में। एंड इधर तो ये बार बार फेल हो जा रहा है। और भैया अब मैं नहीं चाहता कि इसके चक्कर में मेरे मासूम आईफोन का बलिदान हो जाए। तो चलो देखते हैं अगली वीडियो में क्या होता है। तब तक के लिए राम राम।